कहानी। चिड़िया और नमक की पोटली। एक बार की बात है, एक छोटी सी चिड़िया थी। नाम था चिंकी। बहुत ही चालाक, लेकिन थोड़ी सी मदक भी थी। उसका सपना था कि वह एक दिन पहाड़ों के पार जाए और वहां का खूबसूरत नजारा देखे। एक दिन चिंकी को एक बड़ी सी नमक की पोटली मिल गई। उसने सोचा, वाह, अगर मैं इसे लेकर पहाड़ों के उस पार चली जाऊं तो लोग मुझे रानी समझेंगे। मैं कहती हूं कि यह हिमालयी सेंधा नमक है, वह कुछ कहो।